नमस्कार दोस्तों, आपने कभी किसी चिड़िए को दाना पानी खिलाया होगा कि नहीं? आप लोग कमेंट करके बताइए। यहाँ पे जो एक शख्स है और हमारे बगल में भी एक शख्स है, देखिए ये है लंडूरा राम जी। क्या नाम है आपका? बहुत बढ़िया था। बोलना बहुत अच्छा चैनल है। आप लोग भी इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जुबेर भाई को लाइक कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। और इनके महानता को हम सैल्यूट करते हैं और आप लोग भी सैल्यूट कीजिए इनके जज्बे को। लाइक कर देना, आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है।